तो अभी आप साउंड सुनिएगा। यहाँ पे आप देखेंगे वॉल्यूम सिर्फ 10 में है और धीरे धीरे साउंड मैं ज़्यादा करूँगा। ट्वेंटी में है। तो पहले क्या था कि मैंने जब सिर्फ एंड्रॉयड सेट लगाया था तो फ्रंट में और पीछे सेकंड रो में मेरे कंपोनेंट स्पीकर जो फ्रंट में है विद ट्विटर के साथ आते हैं, और पीछे जो था वो एक कोएक्शियल था JBL का, दोनों भी। तो साउंड ज़्यादा आउटपुट था मगर इतना था ज़्यादा नहीं था, मगर अच्छा अच्छा से सुनाई देता था। तो मैंने सोचा कि वूफर लगाते हैं। तो वूफर लगाने के बाद क्या हुआ, वूफर का साउंड कुछ ज़्यादा आने लग गया और ये जो स्पीकर के साउंड्स कम आने लगे, बट वो भी इफेक्ट अच्छा ही था मगर कुछ बेस कुछ ज़्यादा ही था। तो किसी ने मुझे सजेस्ट किया कि यहाँ पे इसके लिए एंड्रॉयड बूस्टर करके एक एम्पलीफायर आता है, मुझे वो 3,500 रुपये में पड़ा था। तो इसके पीछे वो लगा हुआ है और उसमें हम एडजस्ट कर सकते हैं, ट्रेबल वो सब एडजस्ट कर सकते हैं, और थोड़ा साउंड को हमने एडजस्ट किया, साउंड इफेक्ट्स थोड़ा एडजस्ट करके। तो मुझे उसके बाद वूफर का बेस थोड़ा कम हो गया और ये जो नॉर्मल स्पीकर के जो साउंड होते हैं वो थोड़ा बूस्टअप हो गया, तो गाने अच्छे तरह से सुनाई दिए। और तो मैंने कुछ वीडियोस देखे जहाँ पे मैंने देखा कि सेटेलाइट स्पीकर लगा है बड़े बड़े 7 सीटर में। तो मैंने भी बहुत सर्च किया, तो ऑनलाइन में मुझे ज़्यादा मिला नहीं, तो मैंने एक शॉप में पूछा तो उन्होंने कहा कि अवेलेबल है 7,000 का, तो वो मैंने यहाँ पे लगा दिया। वो आप पीछे देख सकते हैं, सेटेलाइट स्पीकर कुछ इस तरह से दिखता है आपको, इस तरह से सेटअप है। और अगर पीछे लोग बैठेंगे तो उनको तकलीफ नहीं होगी, टच नहीं करेगा। मगर पीछे का जो साउंड है उसके लिए मैंने एम्पलीफायर लगाया सीट के नीचे, ड्राइवर की सीट के नीचे एक एम्पलीफायर जो है, जिसे आई थिंक मुझे वो 6,000 रुपये में पड़ा। और उसके लगाने के बाद इफेक्ट कुछ और अच्छा आने लग गया। और ये 6 स्पीकर के साथ अगर आप बेस बूस्टेड सॉन्ग सुनते हैं या फिर 5.1 सॉन्ग सुनते हैं तो बहुत ही बढ़िया आउटपुट